गांव में एक बड़ा ही शरारती बंदर रहता था जिसे हर चीज चुराने की आदत थी। एक दिन वह गांव के बाजार में पहुंच गया जहां एक दुकानदार तरबूज बेच रहा था। बंदर ने चुपके से एक बड़ा सा तरबूज उठाया और भाग निकला। दुकानदार गुस्से में लाठी लेकर उसके पीछे दौड़ पड़ा। बंदर दौड़ते दौड़ते एक ऊंचे पेड़ पर चढ़ गया और तरबूज खाने की कोशिश करने लगा, लेकिन तरबूज का छिलका इतना सख्त था कि वह लाख कोशिश करने पर भी खोल नहीं पाया। गांव वाले यह नजारा देखकर जोर जोर से हंसने लगे और दुकानदार भी हंसकर बोला, खा ले, लेकिन अगली बार चोरी मत करना।